वीवर्स, एक मेरी के किचन में आपको खुशामदीद करते हैं एक दफ़ा फिर एक नई रेसिपी के साथ, जो कि एक होम रेमेडी है। हमने सोचा सीज़न में आजकल काफ़ी ठोंठों खो चल रही है, नज़ला, खांसी, बुखार वगैरह। तो आजकल जो सीज़न है वो ड्राई बहुत था अभी पिछले दिनों, तो हमने कहा क्यों ना आपको ड्राई खांसी की, खुश जो खांसी हो जाती है उसके बारे में एक अच्छी सी होम रेमेडी दे दी जाए जो टेस्टेड है और हम लोग यूज़ कर ही रहे होते हैं, क्योंकि हमें ज़ाहिर इतने घंटों काम करना होता है, तो कोई ना कोई रेमेडी हमारे अप्लाई हो ही रही होती है यहाँ पर। अच्छा, इसमें हमें चाहिए ये खुश्क खांसी के लिए मैं आपको बता रही हूँ, ये जो छुहारे मिलते हैं हमारे पास जो ड्राई डेट्स कहलाती हैं, इस तरह से आप ये ले लीजिए और इसके इस तरह से पतले पतले ये काट लीजिए, फाके सी काट लें इसकी, या कहना चाहिए इसके आप चाहे छोटे टुकड़े कर लीजिए। ये ज़रा इस तरह से मज़ा आता है चूसने में, बच्चों को दे दें आप, ये चबाते रहें और खाते रहें, खांसी 2-4 दफ़ा में ही खाने से सही हो जाती है। अच्छा, ये इस तरह से काटने के बाद हम इसको हल्का सा रोस्ट करेंगे ड्राई पैन के अंदर, कोई चीज़ डाले बगैर। जब ये हल्का सा रोस्टेड शक्ल में आएंगे तो ये क्रिस्पी भी हो जाते हैं। बस इसको बॉटल में भरिए और जब आपको लगे कि ड्राई खांसी उठ रही है, बार बार ठसके उठ रहे हैं, अपने जो भी आप लोग पर्स वगैरह लेके निकलते हैं या आपके पास कोई इस तरह के बैग्स होते हैं, उसमें अक्सर हम लोग जब सफ़र कर रहे होते हैं उस पर ड्राइनेस होती है और हमें एकदम से होता है कि खांसी का ठसका उठा, तो हम क्या करें, पानी अवेलेबल नहीं होता है कोई चीज़ ऐसी, तो ये आप अपने बॉक्स में किसी में रख के पर्स में रखे रहिए। जब कभी हो आप इसको हल्का सा च्यू करें और खांसी जो है वो फ़ौरन रफ़ा दफ़ा हो जाती है। तो इसको आप अप्लाई करेंगे तभी आप इसके बेनिफिट्स को उठा सकेंगे, पता चलेगा आपको इसके क्या बेनिफिट्स हैं, किस तरह से इसको फ़ायदा करती है ये। चले मैं इसको आपको बनाने का बताती हूँ प्रोसीजर किस तरह बनाना है। देखिए, इस तरह से हमने एक पैन ले लिया और इसके अंदर अब हमें सिर्फ इसकी ड्राई रोस्टिंग करनी है और कुछ भी नहीं करना। सिंपल सी रेमेडी है, एक इंग्रेडिएंट्स के साथ है। मैंने थोड़े से लिए, आप चाहे तो उसको जितना दिन चाहे भर के रखने। आपको पता है वैसे भी ये जो छुहारे होते हैं ड्राई डेट्स, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते, साल भर पड़े रहते हैं। जब आप रोस्ट कर लेंगे तो ये तो और ज़्यादा सेफ़ हो जाएंगे ना, और क्रिस्पी और क्रंची से हो जाएंगे। बच्चे भी शौक़ से खाते हैं क्योंकि ये मीठे भी होते हैं। तो बस ये हम इनको हल्का सा रोस्ट करते हैं, जैसे इसका कलर चेंज होता है मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, ये जो है मैंने रोस्ट करके आपके सामने ये दिखाया। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि इसको ज़रूरी नहीं है कि आप गरम गरम खाएं। जैसा कि मैंने बताया कि इसको रोस्ट कीजिए, ठंडा कीजिए, और ये जब थोड़े से क्रिस्पी से हो जाए और इस तरह से टूटने लगे तो आप इसको रख लीजिए अपने पास कहीं पर भी सेव करके, किसी जार में, किसी शीशी में, किसी ऐसी उसमें जिसमें आप अपने इसको इजीली यूज़ कर सकें। और जब आपको लगे कि इस तरह से कोई खांसी या अटैक हो रहा है या गले में हल्की सी खिचखिच हो रही है तो आप इसको बिल्कुल आराम से च्यू कीजिए, इसको चबाइए, खाइए इसको और एंजॉय कीजिए। और कोशिश कीजिए कि इस मौसम में एहतियात कीजिए। एहतियात जो है वो आपको बहुत सारी दवाइयों से बचा कर रखती है। और हमारी होम रेमेडीज़ को ट्राई करते रहिए। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला फिर किसी नई रेसिपी, किसी नई रेमेडी के साथ। एक मील के चैनल से हमें इजाज़त दीजिए। अपना और अपने अतराफ़ के लोगों का बहुत ख्याल रखिए और हमेशा की तरह से हम यही कहेंगे कि ईट हेल्दी फील हेल्दी।